हे गाईज वेलकम बैक टो माई चैनल आप देख रहें टेग ग्राफर मेरे चैनल में आपका स्वागत है गाईज मैं आज आप लोग को बताऊंगा कि किस तरह से आप अपने जीमेल आप को डार्क मोड में इनेबल कर सकते हैं और गाईज यह जो वीडियो है बहुत ही जेनु टेन है तो ही आप इस फीचर को यूज कर पाएंगे तो गाईज मैं है पर यूज कर रहा हूँ अपने पिक्सेल टू और मेरे जो फोन का जो एंडरोड वर्शन हो है एंडरोड टेन आपको एक बार दिखा देता हूँ है जैस सेटिंग पर जाईए उसके बाद एबाद फो कुछ इस तरह का इंटरफेस खुलेगा उसको बाद आप को काकरने है है आप शेटिंग पर जाईए उसको बाद सेटिंग में जाने का बाद यहानी बाद इहांपर जो जर्टिंग है उसको टस्ट किजिए और यहां पर आपदेख सेक्तीत थीम ब Molt कर सेंज को कर सकते और एक option है, इसमें और एक option है, system default करके, इसका मतलब है कि अगर मेरा यहाँ पर जैसे battery server on है, तो guys आपका भी अगर battery server on रहेगा, तो automatic dark mode enable हो जाएगा, तो guys मैं एक बार compare का देता हूँ, मेरा note 10 plus से, जिसका भी android pipe है, और उसका हमाँ पर जो theme है, वो जो option है, वो आपर नहीं द दिखा देता हूँ, तो guys यह है मेरा note 10 plus, Exynos variant, तो आपको एक बार android version दिखा देता हूँ, आप setting पर जाएए, setting में जाने के बाद, about phone में, software information, और यहाँ पर आप देख सकते हैं, android version 9 है, यहाँ पर आप देख सकते हैं, android version 5 यहाँ पर चल रहा है, तो अब ही क्या करते है, gmail लाप को खोलते हैं, तो guys same procedure, जो मैं पहले दिखा था, यहाँ पर setting पर जाएए, three dot पर, three dot पर जाने के बाद है, यहाँ पर setting पर जाएए, और इसमें general setting है, उसमें जाएए, और यहाँ पर आप देख सकते हैं, कोई भी theme option हैं आप नहीं दिखा रहा है, तो guys इसी साब समझ स सकते हैं, कि अभी का जो फिलाल एजो feature है, सिर्फ और सिर्फ एंड़ाट 10 के लिए है, यहाँ पर एंड़ाट 5 या फिर उसकी नीचे के लिए नहीं है, लेकिन guys बहुत सारे इस वीडियो है, जहाँ पर route करके आप दिखा रहा है, कि आप इसको इनावरा कर सकते, तो अगर म मैं फोप कि यह वीडियो आपको पसंद आए, वीडियो पसंद आए तो लाइक कर दिजे, चैनल में आए तो सब्सकार्ब कर दिजे और इस वीडियो को जाद से शेयर के जिए, मैं मिलता हूं, अगले वीडियो में तप तक के लिए, गुडबाई, टेक कर गास